बंदर और इंसान की कहानी। एक गांव के पास जंगल था। उसी जंगल में रहता था एक चंचल सा बंदर मिट्ठू। उसे इंसानों को देखना बहुत अच्छा लगता था। एक दिन मिट्ठू ने देखा कि एक इंसान रामू पेड़ के नीचे बैठा बहुत उदास था। उसके हाथ में फटे जूते थे और आंखों में चिंता। मिट्ठू धीरे से पास आया। रामू ने उसे भगा दिया क्योंकि उसे लगा बंदर नुकसान करेगा। लेकिन मिट्ठू रोज आने लगा। कभी फल लाकर रख देता, कभी चुपचाप पास बैठ जाता। एक दिन अचानक रामू बेहोश होकर गिर पड़ा। धूप तेज थी। मिट्ठू घबरा गया। उसने जोर जोर से आवाज की, पेड़ों पर कूद कूद कर लोगों को बुलाया।